को लोगो डिजाइन के बारे में, न्यूमरोलॉजी के बारे में, वास्तु के बारे में, एस्ट्रो के बारे में बात कर रहा था। उस समय पे उसने बोला कि यार आई डोंट बिलीव इन दिस स्टफ, मुझको इस पे विश्वास नहीं है। तो मैंने उसको पूछा तू मूर्ख है? तो उसने पूछा क्यों ऐसा बात करे मेरे साथ, क्यों मुझको मूर्ख बोल रहा है? तो मैंने बोला तू वही बात बोल रहा है जो कुछ सालों पहले कुछ लोगों ने अर्थ फ्लैट के बारे में बात किया था, जब उनके साथ किसी इंसान ने बोला कि अर्थ इज नॉट फ्लैट, अर्थ इज राउंड, तब उसने बोला आई डोंट बिलीव ऑन यू। कुछ सालों पहले की बात है जब राइट ब्रदर्स ने विमान जो है, प्लेन जो है, उसके बारे में बात किया था कि आदमी उड़ सकता है, उस समय पे भी किसी ने तो भी ये बोला कि आई डोंट बिलीव ऑन दिस। और कुछ दिनों के पहले की बात है जहां पे किसी ने बोला कि कोई इंसान फोन पे इतना दूर से बिना किसी कनेक्शन के, बिना किसी वायर कनेक्शन के बात कर सकता है, उस समय भी किसी ने बोला आई डोंट बिलीव ऑन दिस। तो दोस्तों वो इंसान जो किसी चीज पे बिलीव नहीं करता है वो इंसान अंधश्रद्धालु है। मतलब बिलीव का मतलब क्या है, साइंस का मतलब क्या है, साइंस का मतलब है पॉसिबिलिटी। अगर आप साइंस के स्टूडेंट हो, अगर आप साइंस पे भरोसा करते हो, तो इसका मतलब ये होता है कि आप जो पॉसिबिलिटी है उसके बारे में ओपन हो। यू आर ओपन अबाउट द पॉसिबिलिटी दैट यू कैन गिव द रिजल्ट, यू कैन डू दैट थिंग। ये हो सकता है, ये हो सकता है, ये सोचने का जो तरीका है वो है ओपन माइंडनेस। ये हो सकता है, ये समझने की जो कोशिश है वो है ओपन माइंडनेस। और यही चीज जो है वो उन लोगों के पास नहीं होती जो क्लोज माइंड होते, जो नैरो माइंडेड होते, जिनके पास साइंस का कुछ बेस नहीं होता है। साइंस का मतलब क्या, जो आज सच है वो कल झूठ हो सकता है, वही साइंस है। और अगर आपको ये लग रहा है कि आप बड़े ही साइंटिफिक तरीके से सोचते हो, तो आप खुद को ही मूर्ख साबित कर रहे हो, खुद को बेवकूफ साबित कर रहे हो। क्यों? क्योंकि साइंस आपको आज नहीं बताएगा कि कितना पावरफुल होता है ये साइंस, कितना पावरफुल होता है एनर्जी, कितना पावरफुल होता है ये ग्रह। पर जिस दिन इस सब के साथ कोरिलेशन में आप एग्जिस्ट करना चालू करोगे, आपको जब इसका कोरिलेशन पता चलेगा, उस समय पे आपसे बड़ा मूर्ख कोई नहीं होगा। आज वो आदमी सबसे बड़ा मूर्ख कहलाता है जिस आदमी ने सबसे पहली बार ये बोला था कि अर्थ फ्लैट है, अर्थ राउंड नहीं है। तो हर एक जो पॉसिबिलिटी को आप ठुकरा रहे हो, वो आप खुद को मूर्ख साबित कर रहे हो। अगर आप बोल रहे हो कि लोगों से फर्क नहीं पड़ेगा, तो आप उस खुद को मूर्ख साबित कर रहे हो। क्यों? क्योंकि आपने उस डिमेंशन में, उस तरह से, उस परसेप्शन को जाना ही नहीं है। अगर आप प्लेन पे बैठ रहे हो, प्लेन, तो क्या आपको गारंटी है कि वो प्लेन उड़ने वाला है, आप सुरक्षित पहुंचने वाले हो? ये भरोसा आपको कहां से आया? कहीं ना कहीं से आपने बिलीव किया, राइट? आपको साइंस समझता है? नहीं समझता है। फिर आप क्यों बोलते हो कि ये कहां से मेरे को कैसे फर्क पड़ेगा, कहां से कैसे होगा, कहां से मुझको रिजल्ट आएगा? हाउ कैन यू आस्क दिस क्वेश्चन व्हेन यू आर नॉट स्टडीड एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग फॉर द प्लेन? सिमिलर द केस विद द ग्राफोलॉजी और साइंटिफिक लोगो और न्यूमरोलॉजी और एनीथिंग एल्स, जहां पे यू आर आस्किंग द क्वेश्चन हाउ इट विल वर्क, टेल मी, यू नो, यू नीड टू स्टडी। अगर आप उतना स्टडी करोगे, उतना उस साइंस को समझ के लोगे, तो ही आपको समझेगा ना। और बिना उस साइंस को स्टडी किए, बिना उसको समझे, अगर आप ये कमेंट दोगे कि आई डोंट बिलीव इन दिस साइंस, देन यू आर द बिगेस्ट फूल इन दिस अर्थ। ये धरती के सबसे बड़े मूर्ख कहलाओगे आप, बिना स्टडी किए आप कमेंट पास कर रहे हो, बिना कमेंट, बिना स्टडी किए आप किसी भी साइंस को झुठला रहे हो, बिना स्टडी किए आप किसी भी चीज को तुच्छता की नजर देख रहे हो। तो दोस्तों ये करना बंद करो। अगर आपको पता है तो आप यू से कि आई नो, इफ अगर आपको पता नहीं है तो ऐसे यू से आई डोंट नो। आई डोंट नो इज अ बिगेस्ट पॉसिबिलिटी। अगर आप आई डोंट नो बोलते हो, तो आपको बहुत कुछ सीखने की, समझने का चांस है, कुछ आप सीख सकते हो। लेकिन आप अगर बोलते हो मैं विश्वास नहीं करता, तो ये तो स्टुपिडिटी हो गई यार, तुमने देखा नहीं, जाना नहीं, परखा नहीं और बोल दिया मैं विश्वास नहीं करता। देयर इज नो पॉइंट इन डूइंग दिस काइंड ऑफ स्टफ, राइट? सो बी मैच्योर पर्सन, डोंट से दैट आई डोंट बिलीव, से दैट आई डोंट नो। If you say I don't know, I am okay with that. No, I will teach you. I will make you understand how it works, what is like. But if you say I don't believe, nobody on this earth can help you out. You know, you will be fool and you will be fool for rest of your life as well.